I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और ये वीडियो सोलो सी स्क्वाड है। तो हमारे पीछे एक स्क्वाड आ रही है और वो तो तुम्हारे भाई की किस्मत अच्छी थी कि उतरते तुम्हारे भाई को यूजी मिल गई। और फिर क्या था, मैंने बंदों को पेलना शुरू कर दिया। और तुम्हारे भाई का एम देख रहे हो, एकदम टट्टी सा एम है पूरा। ऐसा एम तो बोट का भी नहीं होता। अरे भाई, ऐसा एम कैसा होता है ब्रो? लेकिन फाइनल में कैसे भी करके इसको नॉकआउट कर दिया। और इसके बंदे दूसरे पता नहीं, इस बंदे बहुत तरस है क्योंकि इसका बहुत लेग भर रहा था साइड से, इसलिए गन नहीं उठा पा रहा था। और इसको नॉकआउट करके छोड़ दिया। और अब रहा इसका तीसरा बंदा। पता नहीं, एक बंदा तो शायद से दूसरे ही मैप में चला गया होगा और इसको भी मैंने नॉकआउट कर दिया। तो मैं ये पूछ रहा था, खाली मैं पता नहीं इतना क्या बोल रहा हूँ मैं यार। मैं ये पूछ रहा था भाई, मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना कि मैं कमेंट्री करूँ ना करूँ, ठीक है? ये ज़रूर से बता देना। और हाँ, उसके लिए सॉरी, क्योंकि यार आगे जाके पता नहीं मेरे एयरफोन में शायद क्या मिस्टेक आ गई थी, तो वीडियो में आवाज़ आना बंद हो जाएगी, गन फायर नहीं आएगी। इसलिए यार प्लीज़ ये जरूर से बता देना कमेंट में कि कमेंट्री करो या ना करो, ठीक है? और अब दोबारा से ऐसी मिस्टेक नहीं आएगी एयरफोन की। ओके बाय। गेम प्ले एंजॉय करना। नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और ये जरूर से बताना कि यार कमेंट्री करो ना करो। ओके।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van.